छोटे बच्चों में गर्दन के ऊपर ये गांठ मिलना बहुत ही कॉमन है। ज़्यादातर 5 साल के नीचे बच्चों के अंदर ये मिलती है। अगर ये कभी थोड़ी छोटी होती है, कभी बड़ी हो जाती है और बच्चे को कोई साइंस एंड सिम्टम्स नहीं है, बच्चा खाता ठीक है, बच्चा खेल ठीक रहा है, बार बार बुखार नहीं हो रहा है, गले में दर्द नहीं हो रहा है और बच्चे के वजन में कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, तो हमें चिंता की कोई बात नहीं है। लेकिन अगर बच्चा बार बार बीमार होता है, गले में दर्द होता है, खांसी हो जाती है, सांस लेने में दिक्कत होती है, या बच्चे के अगर हम गले के अंदर चेक करें ठीक से, वहाँ पे कोई मवाद या गांठ ज़्यादा बड़ी मिलती है, तो हमें अवश्य चिकित्सक से परामर्श लेना चाहिए।